दोस्तों कभी कभी सर्दी के कारण कफ हमारी नाक में, गले में, छाती में इस कदर बुरी तरह जम जाता है, हम खांस खांस करके परेशान हो जाते हैं, लेकिन वह बलगम किसी कीमत पर निकलने को तैयार नहीं होता। मैं आज आपको एक ऐसा चमत्कारिक नुस्खा बता रहा हूँ, यदि आप इसको करेंगे आपके शरीर के अंदर कफ की मात्रा बिल्कुल बैलेंस होगी और ऐसा पिघल करके कफ निकलेगा आपको पता भी नहीं लगेगा। आप पानी में अदरक को उबाल लें, उस जब गुनगुना रह जाए उसके अंदर शहद मिला लें और साथ में आधा नींबू निचोड़कर गुनगुना गुनगुना उसको सेवन करें। आपका कफ धीरे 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 आपके शरीर से विदा लेने लगेगा और आपको कफ से निजात मिल जाएगी। धन्यवाद।